हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होगे। मैंने 2 दिन पहले एक शॉप पे गई थी बैग परचेस करने, पर वो बैग मुझे बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली लगा और कंपार्टमेंट भी ज़्यादा नहीं थी। पर फिर मैंने ऑनलाइन एक बैग परचेस कर ली। उसमें कंपार्टमेंट भी बहुत ज़्यादा है और कंफर्टेबल भी बहुत ही है और मेरे बजट में आ गई है ये बैग। उसकी MRP है 3200, बट मुझे ये 1200 में पड़ी। जो यदि आपको ये बैग परचेस करना हो तो आप कमेंट में प्लीज़ लिख दीजिए, मैं आपको इसकी लिंक शेयर कर दूंगी। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड सपोर्ट मी। थैंक यू गाइज।